मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं हिकमत ब्रेन यूट्यूब चैनल। आज आपको एक नहायत ही आसान और ज़बरदस्त कहवे का नुस्खा और तरीका बता रहा हूँ। ये कहवा नज़ला ज़ुकाम, खांसी, छींकें, एलर्जी और सांस की तकलीफ़ के लिए नहायत मुफीद और मुअस्सर है। जल्दी से नुस्खा नोट करें और जल्दी से बनाकर इस्तेमाल करें। इलायची सब्ज़ ये 20 ग्राम आपने लेनी है, लौंग 10 ग्राम, मुलट्ठी 20 ग्राम, सुंड 20 ग्राम, दारचीनी 20 ग्राम। इन अज्जा की मिकदार में कमी बेशी कर सकते हैं, लेकिन औज़ान की शरह आपने यही रखनी है। इन सब अज्जा को नहायत बारीक कर लें। मुलट्ठी कदरे सख्त होती है, इसे लोहे या स्टील के हावन दस्ते में पहले अच्छी तरह कूट लें और फिर ग्राइंडर में बारीक कर लें। बाद जगह पंसार से पिसी हुई मुलट्ठी भी मिल जाती है, वो भी शामिल कर सकते हैं। सब अज्जा का पाउडर बनाकर साफ खुश्क डब्बे में महफूज कर लें। कहवा बनाने का तरीका ये है कि अगर आपने 3 कप कहवा तैयार करना है तो 5 कप पानी किसी बर्तन में चूल्हे पर चढ़ाकर ½ टीस्पून कहवा पाउडर डालें और इतना पकाएं कि 3 कप रह जाए। हस्बे ज़रूरत और हस्बे तौफीक चीनी, शक्कर, गुड़ या शहद मिलाकर नोश फरमाएं। इसे दिन में 2 बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कहवे की खुशबू और मज़ा ऐसा कि पिए बगैर रहा ना जाए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें, और अगर आप लाइक और शेयर करें तो हमारी हौसला अफजाई होगी।